कर दिया। ये साला मालिक। Oh no! Oh no! हैं? ये तो वही कैट है, इस पे 2 लाख का इनाम है। अरे बाप रे। हेलो भाई, आपकी बिल्ली खो गई थी ना, आपने 2 लाख का इनाम रखा था, वो बिल्ली हमको मिल गई है। आप 2 लाख रुपए लेके आ जाइए, हम आपको एड्रेस भेज रहे हैं। एड्रेस मत भेजो, पता है। एड्रेस पता है? हाँ बे, चमन चिरकुट बगली में तो है। बगल में? साले ये मेरा मास्टर प्लान था। ये लो तमाचा खाओ। अगर ये बच्चा दोबारा बाहर गया तो तुमको खून की टट्टी होगी।